हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सबका फार्मा मेडिसिन पर। आज हम बात करने वाले हैं बेनाड्रिल कफ साइरप के बारे में। ये कहाँ यूज़ होती है, किस पेशेंट को देना है, किसको नहीं देना है, कितनी उम्र तक के बच्चों को देना है या कितनी उम्र तक के व्यक्ति को इस साइरप को देना है। आज हम इस कफ साइरप के बारे में आज आपको सामान्य जानकारी देते हैं। तो आपके सामने है बेनाड्रिल कफ साइरप, जो कि आती है जॉनसन एंड जॉनसन की, जो कि आपको खांसी, सर्दी और गले में खराश होने पर आपको डॉक्टर द्वारा दी जाती है। हम बात कर लेते हैं इसके अंदर क्या क्या फार्मूले रहते हैं। देखते हैं इसमें कंटेंट्स क्या क्या दिए गए हैं। इसमें डाइफेन हाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड इसमें दिया गया है 14.0.8 mg। एमोनियम क्लोराइड इसके अंदर दिया गया है 138 mg। सोडियम सिट्रेट इसके अंदर है 57.0.3 mg। आगे देखते हैं इथेनॉल इसके अंदर दिया गया है 0.2625 पर ml। इथेनॉल इसके अंदर है एथेनॉल इसके अंदर है 5%। बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में, क्या डोज है इसकी। तो इसकी डोज ये यहाँ पर दी गई है। हम देखते हैं किसको कितना देना है। आपको 2 से 5 वर्ष तक के बच्चों को आधी चम्मच या फिर 2.5 ml आपको देना है डॉक्टर की देखरेख के अंदर। 12 से बड़े तक व्यक्तियों को आपको 2 चम्मच या 10 ml खाना खाने के बाद देना है। ये इसकी डोज दी गई है। आपको सुबह शाम खाना खाने के बाद इसको देना है। ये आपको किसी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल सकती है। बेनाड्रिल नाम से आपको कहीं भी मिल सकती है। धन्यवाद।